क्या आप जानते हैं, कभी ध्यान दिया है कि जब आप छींकते हैं तो लोग गॉड ब्लेस यू क्यों कहते हैं? मध्य युग में यूरोप में ब्यूबोनिक प्लेग जैसी बीमारियां फैल रही थीं। छींकना बीमारी का लक्षण माना जाता था, इसलिए लोग गॉड ब्लेस यू कहकर प्रार्थना करते थे कि आप स्वस्थ रहें। कुछ लोग मानते हैं कि छींकना बुरी किस्मत का संकेत है। गॉड ब्लेस यू कहकर वे बुरी किस्मत को दूर करने की कोशिश करते हैं। कृपया हमें सपोर्ट करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।